बटन की रिपेयर के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। चेक करेंगे कि ये बगैर बटन दबाए पानी देखें इसको फ्रीक्वेंटली इसमें से नोज़ल का जो पोर्शन है ये खुला है। इसके अंदर ये स्टॉपर लगा होता है, आप इसको चेक कर लें। इसकी डायरेक्शन का खास ख्याल पंप के नीचे ये एक स्टॉपर होता है जो हवा को वापस नहीं आने देता। अब इंशाल्लाह इसमें से हवा का खारिज नहीं होगा। ये जो इसका स्टॉपर है ये इसका बड़ा काम होता है। इसको आपने उलट लगा दिया तो जिस तरह पहले इसका पानी नहीं रुक रहा था क्योंकि हवा परमानेंट उसमें से हवा पंप तो आ रहा था लेकिन पानी नहीं। अब इसको अच्छे तरीके से हम डाल के जो इसकी डायरेक्शन प्रॉपर बनी है उसके हिसाब से ये हम आपको करके देते हैं। इसमें नॉर्मल सिंपल पानी भरा हुआ है। ये देख के 3-4 पंप मारेंगे तो इसको आप चेक करना इंशाल्लाह बहुत अच्छी सूरत में आप देखें रास नहीं गिरा पुश किया तो पानी है ये देखें इंशाल्लाह। और इसको हम जब वो जो बटन हमने लगाया था इसको प्रॉपर परमानेंट अगर आप दबा देते हैं अभी हमने इसका थोड़ा सा सेटिंग कर दी है आगे जो भाग तो अब इसका ये बटन हम पुश कर दिया। अब दूसरा शख्स है उसका सांस क्या या जो भी शख्स मुतासर है उसको आगे झुकाया के उसको नाक पे हाथ रखें जैसे तस्वीर में दिया गया है और ख़ुद वो अपना हाथ गर्दन के करीब रखे तो ऊपर से 5-6 थपकियाँ दी जाएं। इस थपकी का दें जैसे तस्वीर में है थोड़ा सा ऊपर की तरफ यानी झटका देना है, नाक से ऊपर पहले ही हाथ नहीं रखना। तो ये सही इसका तरीका है। खड़े होकर उसको या ऐसे है उसको ना रखा जाए, बेहतर यही है। अगर घर में अकेले हैं तो ऐसा हादसा हो जाए तो मैं हूं आपका दोस्त मलिक कासिम और आप देख रहे हैं एक्सपीरियंस इनको चैनल। आज मैं आपके लिए रिव्यू लेके आया हूँ डालस वॉशिंग मशीन का DW6100W का। अगर आपको ये रिव्यू पसंद है तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और बेल आइकन जरूर दबाइएगा ताकि लेटेस्ट आने वाली वीडियो आपको मिल जाए। देख रहे हैं ये लीक है और इसे पानी लगातार बह रहा है। सिर्फ एक ही पेच लगा होता है और ये आगे से जो शावर बनाता है प्लास्टिक सा इसमें छन्नी सी आगे बनी होती है। कचरा होता है थोड़ा बहुत कुछ ना कुछ उसमें तो इन पे मैल जम जाती है। ये देखिए इस पर मैल जमी हुई है तो और बेहतरीन ये इंशाल्लाह हमने कटिंग कर ली है। सिलाई मशीन है उसका ये देखिए ये अब इसमें फ्रीक्वेंट है। ये जो प्लास्टिक मैंने लगाया है इससे वो रोकता है डिस्टर्ब होता है। तो ये उसी तरह डाल के उसको हल्का सा कील दिया। इसके अंदर होता है ये रबड़ फिट हो के और वो नहीं बेहतरीन उसमें कोई उसमें ये देखिए अब